गाइस, कैसे आप सब लोग। आज हमारे घर में बना है टिक्के, तो आइए मैं आपको दिखाती हूँ। तो चलिए, तो ये बन रहे हैं टिक्के। और मेरा भाई यहाँ पे कोयले जलाने की कोशिश कर रहे हैं। तो गाइस, यहाँ पर मैं अंधेरे वाली जगह पे आ गई हूँ। मुझे यहाँ पर प्लास्टिक ढूंढनी है, लेकिन यहाँ पे एक भी प्लास्टिक नहीं है। तो चलो अब बाद में मिलते हैं। तो गाइस, अब बस थोड़ी देर बाद हमारे मज़े के टिक्के बनने वाले हैं और मैं मज़े से खाऊंगा। ये पकड़ के बैठ गया उल्लू का पट्टा। हट। तो मज़ेदार उन सब के साथ ये सब कुछ बना। तो अब मिलते हैं आपसे टिक्के बनने के बाद। गाइस, कैसे आप सब लोग। आज हमारे घर में बना है टिक्के, तो आइए मैं आपको दिखाती हूँ। तो चलिए, तो ये बन रहे हैं टिक्के। और मेरा भाई यहाँ पे कोयले जलाने की कोशिश कर रहे हैं। अब मैं थोड़ी देर बाद आपसे बात करूँगी, तो क्योंकि अभी टिक्के बनने में बहुत देर लगी। मैं आपको बीच के शॉट्स देती रहूँगी और मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर बाद। बाय। तो मज़ेदार सी अब जा रही है। तो गाइस, अब बाहर बहुत ठंडी हवा चल रही है, तो मैं बाहर आके बैठ चुकी हूँ। और यहाँ पर वैसा बहुत लोग हैं, ये वो और बकरा। तो और हम लोग यहाँ पर बस हैं। ये देखिए, मैं आपको मेरे बकरे से मिलाती हूँ जैम्स। अगर आप लोग वीडियो में पूछें मेल है या फीमेल। और ये कोल्ड ड्रिंक्स। तो गाइस, अब अल्लाह हाफ़िज़। टिक्के बन गए और बहुत मज़े के टिक्के हैं। तो अब मैं खाने जा रही हूँ और ओके, टाटा, बाय बाय, अल्लाह हाफ़िज़।